एक और बच्चा भी आ रहा है। आप ही प्रैंक करने आ रहे हो चाचू को? ओके भाई, ये भी बच्चा मुझे प्रैंक करेगा। चलो देखते हैं सबको। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? मैं हूँ आपका दोस्त मुज़फ़्फ़र मोहम्मद। उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, मज़े करे होंगे और अपना फ्राइडे एंजॉय करे होंगे। आज मैं आया हुआ हूँ मस्जिद पे। अभी अभी मैंने पढ़ी है जुम्मे की नमाज़ और मैं यहाँ पे वेट कर रहा हूँ। डैड का वेट कर रहा हूँ और भाई का वेट कर रहा हूँ। तो ये लोग जब आ जाएंगे तो फिर हम चलेंगे। आज हमें जुम्मे में आते आते काफ़ी देर हो गई थी, इसलिए मैं इससे पहले शूट नहीं कर सका था। तो अभी बस वेट कर रहा हूँ और वेदर आज कुछ इस तरह का है। अभी बस थोड़ी देर में ही बारिश शुरू होने वाली है और सर्दी भी काफ़ी ज़्यादा है। तो दिखाते हैं आज क्या होता है क्या नहीं होता है इंशाल्लाह। तो चलो चलें, लेट्स गो। यहाँ पे आ गया जाविश हमारे पास। सलाम कर दो नानू को। ओ ओ बर्प। चलो मैं कर देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नानू। हाउ आर यू? लोग ग्रोसरी स्टोर पहुंच गए हैं। अंदर चलते हैं और लेते हैं थोड़ी सी आइटम्स। हमारे पास कशमाला भी आ गई है। जहाँ मीट सेक्शन होता है ना, जहाँ पे भी, वहाँ पे मीट सेक्शन में स्मेल आती है हमेशा, एवरी टाइम, इवन इफ यू गो टू लाइक नो फ्रोज और समथिंग, देयर मीट सेक्शन रियली स्मेल्स बैड। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा, हाँ, इन लोगों ने मेंटेन नहीं किया हुआ, इनको सफाई करने की ज़रूरत है थोड़ी सी। चलो आ जाओ, हम दादाबू को ढूंढते हैं। ये है अतिया ग्रोसरी स्टोर कनाडा में। यहाँ पे वेजिटेबल्स ऐसे रखी हुई होती हैं और फिर प्रोडक्ट्स ऐसे रखे हुए होते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं इनके पास पानी पूरी भी है, चिक्कियाँ भी हैं। ये वाली चिक्कियाँ मुझे नहीं पसंद है, जो पीनट वाली होती है ना वो अच्छी होती हैं। जैसे ये मिक्स है पीनट और वो, और ये सिर्फ ऐसे ही क्रच हुई हुई है। कशमालों को इस ग्रोसरी स्टोर में बिल्कुल भी नहीं मज़ा आ रहा। आज हम लोग इसको यहीं पे छोड़ के चले जाएंगे रात को, सही है? यहाँ पे स्पेंड करना नाइट, सही है? ठीक है। यहाँ पे जो मीट का सेक्शन है ना, उसमें छोड़ के चला जाएंगे, सही है? अब दूसरे ग्रोसरी स्टोर में पहुँच गए। पहले वाले में एक दो चीज़ें नहीं मिली थी, तो अब यहाँ से लेते हैं। ये वाला है और काफ़ी बिजी लग रहा है, बहुत ज़्यादा लोग हैं, क्योंकि ये देसी ग्रोसरी स्टोर नहीं है, ये गोरे लोगों का ग्रोसरी स्टोर है। लेकिन यहाँ पे देसी भी आते हैं, लेकिन पाकिस्तानी इंडियन ग्रोसरी स्टोर नहीं है। तो अब चलते हैं, लेते हैं चीज़ें। डोनट्स ले लिए हैं और आई थिंक यहाँ से एक दो चीज़ें चाहिए, दूध भी चाहिए, तो वो ला जाके लेते हैं। ये वाला स्टोर देखें कितना साफ़ सुथरा है, और वो देसी स्टोर था, वहाँ पे तो स्मेल से रहा नहीं जा रहा था, लेकिन यहाँ पे तो इतनी अच्छी अच्छी स्मेल भी आ रही है। तो ये है डिफरेंस। देसी लोग स्टाफ को शॉर्टेज करने में, पैसे बचाने के चक्करों में अपने स्टोर का हाल बहुत बुरा रखते हैं। वेरी बैड, वेरी बैड। फ्रोज़न वेजिटेबल भी ले ली है। ग्रोसरीज के लिए हमने पे कर दिया है। अब इसको डालते हैं बैग में और फिर चलते हैं घर पे। चलो चलो चलो। आज का वेदर का अपडेट तो देना मैं भूल ही गया। आज हो रही है बहुत ज़्यादा बारिश बाहर, और आज सर्दी भी बहुत ज़्यादा है। देख सकते हैं यहाँ पे बाहर हर तरफ गीला गीला हुआ है। चलो चलते हैं गाड़ी में, हाथ पकड़ लो। आप लोग सोच रहे होंगे इस बॉक्स में है क्या भाई, दिखा तो दो क्या चीज़ रखी हुई है इस बॉक्स में। ये मैंने लिया था कशमाला के लिए। कशमाला से मैं ईद पे नहीं मिला था, तो अब मैं देता हूँ इसको जाके और इसका रिएक्शन चेक करते हैं। चलो चलें, चलो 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 भाई। ओए यहाँ पे कौन बैठा हुआ है? ओ यहाँ पे तो ये बैठा हुआ है, अरहम बैठा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम अरहम, क्या हाल है? चलो आप बात कर लो बात से, फिर ऊपर आ जाना। कशमाला आई हुई है, सही है? Kashmala, Yeah. I got something for you. Look what I got. What do you think is in the box? It's makeup. मेकअप है? Yeah. आपको लगता है मेकअप है? चलो खोलो उसको और देखो क्या है इसके अंदर।
इसको मैं कुछ देता हूँ फिर उससे खोलो. ओके 1 second, let me go get something. Scissors देते हैं और इसको देते हैं. अपनी फिंगर्स संभालना, अपने आप को नहीं काट देना. अपने आप को काट देगी तो फिर मसला हो जाएगा. हो गया. चलो मैं इसको सीजर को रखता हूँ. कलर अच्छा है. बॉक्स तो नहीं ज़रूरत होगी ना. हाँ बॉक्स को तो हम, इसकी तो कोई ज़रूरत नहीं होगी. डज इट? लाइट नहीं है इसके अंदर जान, वो सिर्फ वो स्पार्क हो रहा है. फाड़ दो उसको. अनबॉक्सिंग हो रही है भाई. इस ब्लॉग की पहली अनबॉक्सिंग, वो भी लड़कियों के लिए. चलो और आएंगी इंशाल्लाह चीज़ें, वो भी अनबॉक्स करेंगे. वाह ये तो माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा है. चलो इसको खोलते हैं. चलो इसको भाई फिगर आउट करते हैं कैसे खुलेगा. कि भाई मेरे से तो ये मेकअप बॉक्स खोल ही नहीं रहा था. हमने कोई 20 मिनट्स इस पे लगा दिए और यहाँ पे इस कश्माला खोल के दिखाएगी. कश्माला कैसे खोलता है दिखाओ. Over there, so this is eyeshadow. आई शेडो है राइट साइड पे, लेफ्ट This पर is है lip gloss. लिप ग्लॉस है और फिर नीचे Brushes. ब्रशेस हैं. और फिर इसको दबा के, ये बटन हमें नहीं मिल रहा था, इसको बटन को दबाते हैं तो ये सारी So चीज़ें this खुल is जाती lip हैं. gloss. This is वाओ lip gloss, इसमें this तो is इतनी सारी eyeshadow, चीज़ें This हैं. is nail polish. This is nail polish. This is. Where's my huggy? Huggy. अम्मा भी तो दे दो यार. थैंक यू बच्चा. चलो I'm glad you like it. Okay? Enjoy करो. यहाँ पे मेकअप भी शुरू हो गया है. जान रोज़ रोज़ तो नहीं होगा ना ये मेकअप. Only sometimes, right? Yeah. क्योंकि आपने मुझे बोला था और मैंने आपको भी बोला था कि only sometimes के लिए, राइट. चलो सही है. अच्छी लग रही है. I love it. लग तो अच्छी रही है माशाल्लाह. बहुत अच्छी लग रही है. बच्चा खुश, हम भी खुश. ये अरब उड़ कैसे रहा है यार. नहीं यार. ओह ये उड़ नहीं रहा, स्टैंड पे खड़ा हुआ है. ऐसा लग रहा था ये उड़ रहा है. मैं यहाँ कर रहा हूँ आराम, लेटा हुआ हूँ. अभी दोपहर का टाइम है तो मैंने सोचा थोड़ा नैप ले लेता हूँ. गुड बॉय इज इन द हाउस. गुड बॉय. सलाम. सबको सलाम कर दो. No. वीडियो में देख रहे होते हैं आपको सब. No. तो थोड़ी देर में इससे सलाम लेंगे. गुड बॉय. Dola, dola. झूला झूला झूला. Yeah, Daddy, dola. हाई फाइव. Dola. हाई फाइव. I do. इसको हाई फाइव तो बोला तो उसने मुझे दहा के. मैं इसको देखता हूँ अभी. बाऊ बाऊ. रोने की आवाज आ रही है. देखते हैं क्या हो रहा है नीचे. पता नहीं, रोने की शायद आवाज आ रही है. रो रहा है कोई. कश्माला क्या हुआ बच्चा. खून. खून कैसे निकल रहा है. खून. Prank you. Prank you. ये क्या है. खून जैसा क्यों लग रहा है ये. It's ketchup. इसने मुझे देखो प्रैंक किया है. मैं इसको नहीं छोड़ूंगा. मैं भी इसको प्रैंक करूंगा. आपने भी इसकी हेल्प करी है ना. नहीं. मैं आपको भी प्रैंक करूंगा. मैंने कुछ नहीं किया देखना. है. इसने खुद किया है. इसने बोला है. बच्चे आजकल के बहुत तेज हो गए हैं भाई. मैं देखता हूँ इन बच्चों को. एक और बच्चा भी आ रहा है. आप भी प्रैंक करने आ रहे हो चाचू को. ओके भाई ये भी बच्चा मुझे प्रैंक करेगा. चलो देखते हैं सबको. परी से सलाम टू हिज नानू. ओके जाविश कर दो नानू को सलाम. भाई आप भी कर दो नानू को सलाम. कश्माला आप भी कर दो जाविश के नानू को सलाम. नानू और नानी को. नानू और नानी जाविश के सलाम वालेकुम. ओके हो गया. और कुछ बोलना है नानू को. आई लव यू नानू. Okay. बोलो. I love you, Nanu. ये हाई फाइव कर दो. अय्या. ओके चलो जाओ चलाओ बाइक अब. ओके जाके चलाओ बाइक. बाय बाय.
prank You prank me, yeah, बच्चा. आपको तो मैं छोड़ूंगा नहीं. अभी देखते हैं मैं आपके साथ क्या करूंगा. ये क्या हो गया? एक्सीडेंट हो गया. मैं अपना मैं वेजिटेबल्स काट रहा था कश्माल और मेरा हाथ कट गया. मेरा हाथ कट गया. बहुत तेज दर्द हो रहा है. मेरा हाथ कट गया. देखो चाचू का हाथ कट गया. Look, Kashmala, I hurt myself. Oh my goodness! I'm just pranking you. It's ketchup. Look, it's ketchup. It's not blood, it's ketchup. Eat it. आपको भी prank कर दिया मैंने. Eat it. I don't like ketchup. मुझे केचप का पेस्ट बिल्कुल भी नहीं पसंद है. मुझे सिर्फ केचप मैकडोनल्ड्स के फ्राइज के साथ अच्छा लगता है. I was joking. Prank हो गया सबके साथ.